ये होम रेमेडी आपके गले और खांसी को फौरन ठीक कर देगी। मौसम बहुत खराब हुआ है, गले में दर्द था, खांसी थी, बैड थ्रोट था, बहुत सारी दवाइयां खाई लेकिन ठीक नहीं हुआ। फिर एंड में दादी और नानी की रेसिपीज ही काम आती हैं। करना क्या है, बहुत इफेक्टिव है। जिंजर को स्क्वीज करके उसका पानी निकालना है, शहद लेना है, ब्लैक पेपर लेना है, सिनेमन लेना है और उसको आपस में मिक्स कर लेना है। आपका ओवरनाइट गला ठीक हो जाएगा, गले की दर्द ठीक हो जाएगी। एक चीज़ का ख्याल करना है कि इसको सोने से पहले 1 चम्मच खाना है और उसके बाद आपने कुछ नहीं खाना, ना ही पानी पीना है। टेस्ट तो अच्छा है ही, फायदेमंद भी बहुत है। गारंटीड आपका गला ठीक हो जाएगा। मेरा गला खराब था, मैं ये 3 दिन से खा रहा हूँ, दर्द तो खत्म हो ही गई है, गला भी बहुत बेहतर हो गया। जरूर ट्राई कीजिएगा। वादा।